आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कॉपीराइट फ्री वाले म्यूजिक और साउंड इफेक्ट के बारे में, कैसे आप लोग कॉपीराइट फ्री वाले म्यूजिक और साउंड इफेक्ट को आप लोग यूज कर सकते हैं। कई बार गाइस क्या होता है, हम लोग अपने वीडियो को एडिट करते रहते हैं और उनमें हमको कॉपीराइट फ्री वाले म्यूजिक और साउंड इफेक्ट की जरूरत होती है। तो इसके लिए हम लोग बहुत सारे वेबसाइट पर जाकर के वहां पर हम लोग उनको डाउनलोड कर लेते हैं। अब वेबसाइट पर जाकर हम लोग फ्री वाले म्यूजिक और साउंड इफेक्ट यूज करते हैं और उनको हम लोग अपने वीडियो में यूज कर लेते हैं। लेकिन गाइस कई बार क्या होता है, उन पर भी हमको कॉपीराइट क्लेम देखने को मिलता है, यानी कि हमको वहां पर कॉपीराइट मिल जाता है। तो गाइस इसी झंझट को अब YouTube ने दूर कर दिया है। अब आपको कॉपीराइट फ्री वाले म्यूजिक और साउंड इफेक्ट चाहिए तो आपको YouTube खुद ला के देगा। YouTube को गाइस एक एप्लीकेशन है YouTube क्रिएट, ये गाइस एक वीडियो एडिटर है, अभी अभी ये नया आया हुआ है, आप लोग इनका यूज कर सकते हैं और इसी में आपको फ्री में म्यूजिक और साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएगा और आप लोग इस पर अपने वीडियो को एडिट भी कर सकते हैं और अपने वीडियो को एडिट करते करते आप लोग फ्री में यहाँ पर म्यूजिक और साउंड इफेक्ट का आप लोग यूज कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो आपको गाइस कॉपीराइट फ्री वाले म्यूजिक और साउंड इफेक्ट यूज करना है, आपको अपने वीडियो को वहां पर एडिट भी कर सकते हैं। तो इसके लिए आपके पास YouTube का क्रिएट एप्लीकेशन होना चाहिए। तो आप लोग गाइस प्ले स्टोर पर जाकर के YouTube क्रिएट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग YouTube क्रिएट को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको प्लस वाला आइकन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ से आप लोग जिस वीडियो पर यूज करना चाहते हैं उस वीडियो को आपको सिलेक्ट कर लेना है, या आप लोग वीडियो यानी कि आप लोग फोटो को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर मैं एक बैकग्राउंड सिलेक्ट कर लेता हूँ, आपको एग्जांपल दिखाने के लिए यहाँ पर मैं एक बैकग्राउंड सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपना एक बैकग्राउंड सिलेक्ट कर लिया है। तो गाइस क्या करना है, गाइस यहाँ पर आपको अपने मोबाइल डाटा को ऑन कर देना है। अब गाइस यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड का, तो यहीं पर आपको क्लिक कर लेना है। यहीं पर गाइस आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको म्यूजिक देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप लोग म्यूजिक को देख सकते हैं। तो यहाँ पर गाइस आपको बहुत सारे फ्री वाले म्यूजिक मिल जाएंगे, जैसे कि हिप हॉप है, पॉप, डांस के लिए यहाँ पर म्यूजिक है, यहाँ पर क्लासिक है, यहाँ पर आपको बहुत सारे यहाँ पर म्यूजिक मिल जाएंगे, इनका आप लोग यूज कर सकते हैं। जैसे कि अब मुझे यहाँ पर क्लासिक चाहिए तो यहाँ पर मैं क्लासिक पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए नीचे में बहुत सारे यहाँ पर म्यूजिक मुझे देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर मैं किसी पर क्लिक करना चाहता हूँ, यानी किसी को प्ले करके देखना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं किसी को प्ले करके इसको मैं सुन सकता हूँ। जैसे कि यहाँ पर इस पर मैं क्लिक किया, इसको मैं यहाँ पर सुन सकता हूँ। इसके नीचे में और म्यूजिक जैसे कि यहाँ पर सरेंडर, इसको यहाँ पर मैं आपको प्ले करके दिखा दूँ। जैसे यहाँ पर मैं इसको प्ले किया तो यहाँ पर म्यूजिक चल रहा है, इसको आप लोग यहाँ पर सुन सकते हैं। इसके बाद और भी म्यूजिक है, चलिए उसको हम लोग यहाँ पर सुन लेते हैं। तो इसको यहाँ पर मैं एक बार बैक कर देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर पॉप है, अगर मैं यहाँ पर पॉप वाले म्यूजिक चाहता हूँ यहाँ पर पॉप पर क्लिक कर सकता हूँ और यहाँ पर पॉप वाले म्यूजिक को यहाँ पर मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर क्रेजी है, तो इसको यहाँ पर मैंने प्ले किया, इसका यहाँ पर म्यूजिक है, इसको आप लोग यहाँ पर सुन सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर और फिर जैसे कि यहाँ पर वाटर लिली, इसको यहाँ पर मैं आपको प्ले करके दिखाऊंगा। तो इसको आप लोग यहाँ पर इसका वॉइस है, इसको आप लोग यहाँ पर म्यूजिक इसको आप लोग सुन सकते हैं। तो और भी गाइस यहाँ पर आपको बहुत सारे म्यूजिक मिल जाते हैं जिनका आप लोग यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हिप हॉप है, डांस के लिए है, और भी यहाँ पर नीचे में बहुत सारे यहाँ पर म्यूजिक है, इनको आप लोग यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे कि मान लीजिए किसी को आपको यूज़ करना, जैसे कि यहाँ पर यहाँ पर एक म्यूजिक, इसको यहाँ पर मैं प्ले करके दिखा दिया। इसको मान लीजिए आपको यूज़ करना है, तो ये किसी को भी आपको यूज़ करना है तो यहाँ पर देखिए तीर का निशान है। जैसे आप लोग किसी तीर के निशान पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी म्यूजिक होगा वो आप लोग उसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर पहला वाला म्यूजिक, इसको यहाँ पर मैंने आपको प्ले करके दिखा दिया। अब इसी को मुझे यूज़ करना है, मैंने किसी वीडियो को एडिट कर रहा हूँ, इसको मुझे यूज़ करना है। तो यहीं पर देखिए तीर का निशान है, इस पर आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा से इंपोर्टिंग होगा। इंपोर्टिंग होने के बाद यहाँ पर जो म्यूज़िक हो वो आपके वीडियो या फोटो में आप लोगों ने जो भी यहाँ पर इस पर ऐड किए हुए उस पर आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए मैंने 5 सेकंड का यहाँ पर बैकग्राउंड लिया हुआ हूँ, तो यहाँ पर ये देखिए आ चुका है। इसको मैं प्ले करके भी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो म्यूजिक है वो यहाँ पर मेरे वीडियो पर यानी कि जो बैकग्राउंड है इस पर यहाँ पर ऐड हो चुका है। तो इस तरीके से आप लोग भी यहाँ पर जो भी म्यूजिक जिसको आप लोग यूज़ करना चाहते हैं उसको आप लोग इस तरीके से ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर म्यूजिक होगा, हमको साउंड इफेक्ट चाहिए तो यहाँ पर म्यूजिक पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिलेगा, जैसे कि यहाँ पर कुछ इफेक्ट है यानी कि साउंड इफेक्ट है, इनको आपको मैं यहाँ पर प्ले करके दिखा सकता हूँ। जैसे कि यहाँ पर नीचे देख सकते हो बहुत सारे यहाँ पर है इनका, जैसे किसी को आपको मैं प्ले करके दिखाऊँ तो यहाँ पर मैं इस पर प्ले करके दिखा देता हूँ, इसको आप लोग यहाँ पर सुन सकते हैं। तो यहाँ पर गाइस आपको तरह तरह के यहाँ पर साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। यहाँ पर आप लोग सर्च भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर डॉग है, डॉग किस तरीके से भौंकते हैं उसको आप लोग यहाँ पर सुन सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर की इज लॉक, जैसे कि हम लोग ताले को लॉक करते हैं तो उसका साउंड इफेक्ट कैसा है उसको आप लोग यहाँ पर सुन सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर और भी साउंड इफेक्ट है, जैसे कि यहाँ पर समर है तो उसको यहाँ पर आप लोग साउंड इफेक्ट को यहाँ पर आप लोग सुन सकते हैं।
तो यहाँ पर गाइस आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं जिनको आप लोग सुन सकते हैं। सुन सकने के बाद इसको आप लोग यूज़ करना चाहते हैं, यूज़ भी कर सकते हैं। अब जैसे कि मान लीजिए आपको कोई साउंड इफेक्ट आपको सर्च करना है, जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए मुझे यहाँ पर टाइपिंग वाले चाहिए, यहाँ पर मुझे टाइपिंग वाले यहाँ पर मुझे साउंड इफेक्ट चाहिए। यहाँ पर मैं टाइपिंग पर लिख कर यहाँ पर मैं सर्च कर देता हूँ, तो यहाँ पर देखिए टाइपिंग वाले यहाँ पर साउंड इफेक्ट मुझे मिल चुका है। जो यहाँ पर कीबोर्ड है, कीबोर्ड को टाइपिंग करते हैं तो उसका साउंड इफेक्ट कैसा होता है उसको यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको पहला, दूसरा, तीसरा, फास्ट टाइपिंग भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से गाइस यहाँ पर आपको जो कुछ भी चाहिए उसको यहाँ पर आप लोग सर्च कर सकते हैं। अब जैसे कि यहाँ पर मुझे पेपर फोल्डिंग का चाहिए साउंड इफेक्ट, तो यहाँ पर मैं पेपर फोल्डिंग लिख सकता हूँ। लिखने के बाद यहाँ पर देखिए मुझे साउंड इफेक्ट आ चुका है। पेपर को हम लोग फोल्ड करते हैं तो उसका साउंड इफेक्ट कैसा होता है उसको यहाँ पर आप लोग सुन सकते हैं। सुनने के बाद इसको आप लोग यूज़ करना चाहते हैं यूज़ भी कर सकते हैं। उसके बाद पेपर को हम लोग चीरते हैं तो उसका साउंड कैसा होता है उसको यहाँ पर आप लोग नीचे में सुन सकते हैं। तो यहाँ पर गाइस यहाँ पर आपको सभी तरह के जहाँ यहाँ पर लगभग सभी तरीके के यहाँ पर आपको म्यूज़िक यानी कि साउंड इफेक्ट आपको यहाँ पर मिल जाता है, जिनको आप लोग यूज़ कर सकते हैं। अपने फ़ोटो वीडियो में इनका आप लोग यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर गाइस आपको कोई भी कॉपीराइट क्लेम देखने को नहीं मिला क्योंकि इसको यूट्यूब ने खुद यहाँ पर इसको ऐड किया हुआ है। तो आप लोग फ्री में मिल रहा है तो इनको आप लोग यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे किसी को आपको यूज़ करना है तो यहाँ पर आपको तीर का निशान मिलेगा। तीर के निशान पर आप लोग जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा इंपोर्टिंग होगा। इंपोर्टिंग होने के बाद यहाँ पर साउंड इफेक्ट आपके वीडियो फोटो में आ जाएगा और उनको आप लोग अपने हिसाब से एडजस्ट करके आप लोग उसका यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस इस तरीके से यूट्यूब क्रिएट का एप्लीकेशन है, वहाँ पर आप लोग साउंड इफेक्ट म्यूजिक का आप लोग यूज़ कर सकते हैं। तो चलेगा इस आज वीडियो यहीं तक। अगर आज की वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना।